तुम्हें दहेज में ट्रेन मिल रही थी? हाँ, बात हकीकत है? हकीकत है। फिर क्या हुआ? रास्ता वाला आया, मैंने चलानी नहीं आई मुझ पे, फिर ये सोच करी मैंने चल मैं मुझ पे चलानी नहीं आती, छोटी मोटी गाड़ी देता तो चलाता। ठीक सही है ना? ठीक। खड़ी कहाँ करता उसको, ट्रेन को। तो ये बात हकीकत है? हकीकत है बिल्कुल। बिल्कुल। तो इंजन भी मिल लिया था या सब खाली कुछ वही मिल बस? गया था, जब ट्रेन के साथ सब कुछ मिलेगा तो सब कुछ ही मिल गया, समझ लो, आया नहीं? तो गांव में जगह ना हो, वो घर में जगह होने की वजह से आपने मना कर दिया? मना कर दी बस। क्या बात है यार। देख रहे हो भाई।